अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? बहुत ज़्यादा तंग हो रहे हैं जी शदीद गर्मी से। हम खुद भी हीट स्ट्रोक, गाड़ी से निकलें, घर से निकलें, छाँव से निकल के जैसे धूप में आएँ, हीट स्ट्रोक होने का ख़तरा होता है, तबीयत में ख़राबी होना शुरू हो जाती है। यही हमारे परिंदों के साथ हो रहा है। और गर्मी की शिद्दत में जितने भी मसाइल आते हैं उसमें सबसे बड़ा मसला आता है पतली बीट का। अगर एक दिन के अंदर 100 लोग मैसेज करते हैं मुझे या कॉल करते हैं तो उनमें से 90% लोग ये कहते हैं कि हमारा परिंदा खा पी ठीक नहीं रहा और पतली और यानी कि लूज ड्रॉपिंग कर रहा है, किसी भी कलर के अंदर हो। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि गर्मियों के अंदर, स्पेशली शदीद गर्मी में, पतली बीटें या लूज ड्रॉपिंग की वजह क्या है। फिर हम ये देखेंगे कि अलामात क्या होंगी इसके साथ, और फिर मैं आप लोगों को ये भी समझाऊंगा। ये समझाने के लिए, पढ़ाने के लिए होता है कि आपने डायग्नोसिस कैसे करना है। आप बीठों को देख के कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऊपर जो वजूहात हैं उनमें से कौन सी वजह हो सकती है, फिर उसके मुताबिक आप इसकी ट्रीटमेंट कर पाएंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक करना है। दोस्तों, किसी भी फील्ड के अंदर कामयाब बनने के लिए, किसी भी फील्ड के अंदर कम से कम नुकसान और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए आपको अपस्किल करना पड़ता है, खुद को सीखना पड़ता है। सीखने के प्रोसेस से गुजरते रहना ही ज़िंदगी का नाम है। ब्रॉयलर फार्मिंग के अंदर रेट का नुकसान अपनी जगह पे है, लेकिन अगर आप अच्छे फार्मर हैं, अच्छे सुपरवाइज़र हैं, अच्छे डॉक्टर हैं तो आपका बर्ड अच्छा पलना चाहिए। आप 33, 34 FCR के ऊपर खड़े हैं। रेट का नुकसान किस्मत और नसीब के साथ है। बर्ड को आपने किस तरह से पालना है, ये अल्लाह ने आप लोगों को अकल, समझ और एक ज़रिया फराहम किया है मेरे इस कोर्स मास्टर ब्रॉयलर फार्मिंग के ज़रिए। आप इस कोर्स में 5 घंटे से ज़्यादा की वीडियोस, 17 लेक्चर्स और 5 चैप्टर्स के अंदर ये सीखेंगे कि पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक आपके परिंदे को प्रॉब्लम क्या आती है। 77 लोग इसको परचेज़ कर चुके हैं। इनके रिव्यूज़ आप चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। जिन लोगों को इससे इस्तेफादा हुआ उनके कमेंट्स आप देख सकते हैं। अगर आप कोर्स को परचेज़ करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट के ऊपर जाएंगे या आप डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। अब हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, स्क्रीन के ऊपर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि पॉसिबल क्या क्या रीज़न्स हो सकती हैं आपके परिंदे में जो लूज ड्रॉपिंग होती है, पतली बीट आती है। सबसे पहली तो है हीट स्ट्रेस, ठीक है। वाटर इनटेक बढ़ जाता है जिसकी वजह से बीट नॉर्मली पतली हो जाती है। पुअर वाटर क्वालिटी, अगर उसमें ज़्यादा TDS हैं, मैं वाटर क्वालिटी के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं जाके। अगर उसमें TDS ज़्यादा है, 300, 400 TDS अगर हैं तो आपका बर्ड कंफर्टेबल रहेगा। लेकिन अगर TDS 1000 तक है, वो हमारे पीने के लिए पानी कंफर्टेबल होगा, लेकिन परिंदों के लिए वो पानी ठीक नहीं होता। तो आपके TDS ज़्यादा हैं तो डायरिया हो जाएगा, और ये नॉर्मल डायरिया होगा क्योंकि पानी का फॉल्ट है, परिंदे में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एप्पल साइडर विनेगर या इलेक्ट्रोलाइट का ओवर यूज़ करने से भी इरिटेशन हो जाती है और पानी रिलीज़ होना शुरू हो जाता है। यानी कि आप रेगुलर बेसिस के ऊपर और अंगूरी सिरका या सेब का सिरका दे रहे हैं या बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोलाइट्स दे रहे हैं, तो किसी भी चीज़ को आपने 3 से 4 दिन इस्तेमाल करना होता है या हल्की डोज के अंदर इस्तेमाल करना होता है। गंदम ज़्यादा दे रहे हैं फीड के अंदर तो उससे भी फीसेस के अंदर मॉइस्चर बढ़ जाता है, डायरिया शुरू हो जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन यानी कि इकोलाई, साल्मोनेला है तो भी डायरिया शुरू हो जाएगा। अगर उसमें कॉक्सी का मसला है, खूनी पेचेस हैं, तो तब भी डायरिया शुरू हो जाएगा। लेकिन टॉक्सिन्स हैं तो तब भी गट हेल्थ डिस्टर्ब होगी, डायरिया आ जाएगा, पतली बिठे करना शुरू कर देगा बर्ड। अगर आप फीड अचानक चेंज करते हैं तो उससे भी लूज मोशन हो जाएंगे। अगर आप एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा दे रहे हैं तो तब भी जो नॉर्मल माइक्रोफ्लोरा है वो डिस्टर्ब हो जाएगा और बर्ड आपका लूज ड्रॉपिंग शुरू कर देगा। अब हम देखते हैं कि पतली बीट हो किस रंग की या किस तरह की हो, तो हम अंदाज़ा लगाएंगे या डायग्नोस करेंगे कि आपके परिंदे में क्या मसला है। उसमें अगर आपके परिंदे के अंदर नॉर्मली हीट स्ट्रेस है तो उसमें वो ज़्यादातर वाटरी डायरिया करेगा और ग्रीन कलर का करेगा। जैसे आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, उसमें पानी का कंटेंट ज़्यादा होगा और ग्रीनिश बीच में पूप कम होगा। फोमी येलो या वाइट कलर का जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस तरह का डायरिया आ रहा है, पतली बीट आ रही है, तो उसमें या तो गंदम का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं या फीड में चेंजेस हुई हैं या पानी का TDS ज़्यादा होने की वजह से ये डायरिया, ये मैनेजमेंटल इश्यूज़ हैं। अगर इन्फेक्शन होगी तो फिर कैसा होगा, आप चार्ट को अब मैं दिखा रहा हूँ साथ साथ में आपको। या वैसे मेरी पोल्ट्री ड्रॉपिंग्स वाली वीडियोस भी आप जाके देख सकते हैं, मैं आपको सामने थंबनेल दिखा रहा हूँ और इसका नीचे लिंक भी मिल जाएगा आपको। तो लेकिन किस तरह की बीटें होंगी वो आप देखिएगा। इसमें अगर इकोलाई का मसला होगा तो उसमें ग्रीनिश, येलो या वाइट वो पतली बीट करेगा बर्ड।
और वो वाटरी भी हो सकती है, फोमी भी हो सकती है, आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। और उसमें स्मेल आएगी। ये पॉइंट याद रखना ज़रूरी है कि बू वाली बिठें वो करेगा। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि गंदी स्मेल आना शुरू हो जाती है बर्ड से। अगर टाइफाइड होगा तो उसमें ग्रीनिश बीट भी हो सकती है और मस्टर्ड येलो भी हो सकती है, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और ये स्टिकी होती है, पीछे चिपक जाती है, जिसे हम वेंट पेस्टिंग कहते हैं। इसमें भी स्मेल आएगी। अच्छा, प्लूरम डिजीज़ होगी तो बेसिलर वाइट डायरिया होगा, चाकी वाइट डायरिया होगा, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और इसमें भी पेस्टी वेंट्स आएंगी और इसमें भी स्मेल आएगी। अब बैक्टीरियल कोई भी प्रॉब्लम है तो उसमें स्मेल आना पॉसिबल है, लेकिन इकोलाई के केस में तो 100% स्मेल आएगी। अब यहाँ पे वायरस के अंदर तीन वायरसेस हैं जो आपके परिंदों को तंग कर रहे हैं। रानीखेत का मसला है, गंभोरों का मसला है या आईबी का मसला है। रानीखेत के मसले में तो ग्रीन बिठे करेगा या वाइट करेगा। वाइट करेगा तो फिर हम थोड़ा से इस पर साइन और सिम्टम्स और देखेंगे, लेकिन अगर ग्रीन आ रही है साथ में सिम्टम्स आ रहे हैं तो हम कहेंगे ये आपके बर्ड में रानीखेत का मसला है। अब गंभोरों और आईबी में दोनों में वाटरी डायरिया होता है। अब हम अगर वाइट कलर की पतली बिठें बर्ड कर रहा है तो उसके साथ हम बाकी साइन और सिम्टम्स देखेंगे कि वो आईबी की तरफ जा रहा है या वो गंभोरों की तरफ जा रहा है। माइकोप्लाज्मा के केस में कोई डायरिया नहीं होता। और कॉक्सी है तो उसको पहचानने का आम सा तरीका ये है कि ब्लड वाली और ताज़ा ब्लड वाली बिठें आएंगी या फिर उसमें म्यूकॉइड बीट आएगी, जिस तरह आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये स्टार्ट में इस तरह से आती है। कुछ लोग इस तरह की बीटें तस्वीरें शेयर करते हैं। ये जो बीट है ये सिकल ड्रॉपिंग्स होती है, नॉर्मली फीड से पहले या फीड चलने के एक डेढ़ घंटे के अंदर आती हैं, फिर पूरे दिन में नज़र नहीं आती। जबकि अगर डिस्टर्ब बीट होगी तो वो पूरा दिन नज़र आएगी। अब आपने डायग्नोज कर लिया आपके परिंदे में क्या प्रॉब्लम है। अब हम इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे। अगर आपके परिंदे में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इकोलाई का मसला है, इकोलाई के लिए हम देंगे एंथ्रोफ्लॉक्सासिन के साथ ट्राइबर्सन सल्फर ड्रग्स हम देंगे और 12 घंटे 5 दिन का पानी देंगे। साथ में हमने ORS देना ताकि जो वाटर कंटेंट रिलीज़ हो रहा है वो डिहाइड्रेशन ना हो। अगर उसमें साल्मोनेला या प्लूरम का या टाइफाइड का इशू है, उसमें हम फ्लोरफेनिकॉल और अमोक्सिसिलिन का कम्बिनेशन दे सकते हैं, या हम एंड्रो के साथ ट्राइबर्सन भी हम उस केस के अंदर दे सकते हैं। अगर माइकोप्लाज्मा है तो फिर हम टाइलोसिन, डॉक्सीसाइक्लिन या सल्फा के साथ डॉक्सी का इस्तेमाल करेंगे 12 घंटे 3 दिन के लिए। कॉक्सी के लिए हम अगर कॉक्सी अभी स्टार्ट हो रही है तो इम्प्रोलियम इस्तेमाल करेंगे, 24 घंटे लगातार देंगे। लेकिन अगर कंफर्म उसमें कॉक्सी आ गई है तो फिर आप टॉल्ट्राज़ोल का इस्तेमाल करेंगे 1 सीसी से 3 सीसी पर लीटर, और आप उसे 3 दिन लगातार दें। टॉक्सिसिटी का इशू आ रहा है तो आप उसमें टॉक्सिन बाइंडर्स लिक्विड पानी के अंदर इस्तेमाल करेंगे। जो लिक्विड टॉक्सिन बाइंडर इस्तेमाल करते हैं वो ब्लड लेवल पे जाके बर्ड की गट की हेल्थ और लिवर की सपोर्ट करते हैं, लेकिन जो आप फीड के अंदर इस्तेमाल करते हैं वो फीड के अंदर जो टॉक्सिन्स है उनको बाइंड करने का काम करते हैं। ठीक है, तो दोनों को इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। तो टॉक्सिन बाइंडर्स को आप 10वें दिन से लेकर फ्लॉक एंड तक इस्तेमाल करें। अगर पानी की TDS ज़्यादा है तो आप TDS को कम करने के लिए RO प्लांट का इस्तेमाल करें या बोर ऐसी जगह पे करें, पानी वहाँ का इस्तेमाल करें जहाँ TDS 300-400 के अराउंड हो। अगर गंदम बहुत ज़्यादा डाल रहे हैं तो गंदम का इस्तेमाल बंद करके मकई के ऊपर शिफ्ट करें और बैलेंस फीड दें। आप अपने बैलेंस फीड देना चाह रहे हैं और सीखना चाह रहे हैं तो आप ये वाली वीडियो देखेंगे लेटेस्ट, या अगर आप फीड फार्मूलेशन करवाना चाह रहे हैं तो पेट्रियन पर रब्ता करें, आपको फीड फार्मूलेशन करके दी जा सकती है। अब इसमें हमने सपोर्टिव साथ क्या देना है, 12 घंटे तो ये ट्रीटमेंट होगी। इसमें हम इलेक्ट्रोलाइट्स यानी ORS, लेवोटॉनिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, विटामिन E सेलेनियम का इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइजोजाइम का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें अगर आप देसी चीज़ों के साथ इसको हल करना चाहते हैं तो आप दही का इस्तेमाल करेंगे 1 चम्मच पर किलो में, या आप आधा किलो फीड बैग के अंदर इस्तेमाल करेंगे। अब हल्दी और अजवाइन का कम्बिनेशन दे सकते हैं 200 ग्राम पर बोरी, या आप 10-15 ग्राम पर किलो फीड के अंदर शामिल करके दे सकते हैं। दोस्तों, कोशिश ये करनी चाहिए कि आपके परिंदे में जब भी लूज ड्रॉपिंग हो रही है, चाहे वजह कोई भी है, शदीद गर्मी है, आपने ORS का इस्तेमाल नहीं छोड़ना। जब तक वो बर्ड आपका ठीक नहीं होता आपने उसको रेगुलर बेसिस पे ORS देना है। ये साशे दे सकते हैं, 1 साशे 2 लीटर पानी में, या आपने कैसे ORS बनाना है इस वीडियो में आप सीख सकते हैं। घरेलू पैमाने पे बहुत सस्ता ORS बन जाता है। साथ में मैनेज करना है, साफ़ पानी देना है, साफ़ फीड देनी है, बैलेंस फीड देनी है, परिंदे को ठंड में रखना है, ज़्यादा देर धूप में नहीं छोड़ना, यकदम फीड के अंदर चेंज नहीं करना, यकदम टेम्परेचर के अंदर चेंज नहीं करना। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अगर आप मेरा कोर्स परचेज़ करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, और अगर आप पेट्रियन पे जाके मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं या किसी भी तरह की कोई कंसल्टेशन परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे। और रब्ता करने के लिए ये 2 नंबर दिए जा रहे हैं, इन पे आप सुबह 11 से शाम 5 बजे तक रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेज या कॉल करके आप बैठा ना करें, आप नंबर पे कॉल किया करें। दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।